देखते हैं यार कोई जानवर वगैरह तो नहीं है यहाँ पे। नहीं नहीं कोई। तो गाइस मैं फिर से आ चुका हूँ इस जंगल में, यानी जंगल ये बहुत बड़ा है। यहाँ पे मैं करने वाला हूँ बहुत अच्छा है यहाँ पे। यहाँ पे चलो अच्छी सी लोकेशन ढूंढते हैं, वहाँ पे लगा दिया टेंट वगैरह। तो गाइस तुम देख सकते हो यहाँ का सीन वगैरह बहुत खतरनाक है। तुम देख सकते हो यहाँ पे झाड़ियाँ इतनी बड़ी बड़ी है कि बात ही मत पूछो। यहाँ पे जानवर वगैरह भी कोई रहता होगा, ऐसा दिख रहा है यहाँ पे। तुमको पता तो ये झाड़ियाँ वगैरह। तो गाइस मैंने बहुत यहाँ पे मैं घूमा था, लोकेशन अच्छी ढूंढने की काफ़ी मैंने कोशिश की थी, यार यहाँ पे अच्छी लोकेशन नहीं मिली। तो मैं लोकेशन ये रखने वाला हूँ। तो चलो लगा दे यहाँ पे टेंट अपना अच्छा सा जल्दी से। फाइनली गाइस अपना टेंट वगैरह लग चुका है यहाँ पे। तुम देख सकते हो अच्छी तरीके से। अभी इसके ऊपर कुछ डालने वाला बिल्कुल नहीं है, और जंगल तुम देख सकते हो बहुत प्यारा है गाइस। में तो गाइस बहुत ही डेंजर दिख रहा होगा, क्योंकि भाई अभी इतना डेंजर दिख रहा है तो नाइट में बहुत खतरनाक दिखने वाला है। तो चलो अब लकड़ी वगैरह लेके आते हैं जल्दी से। मैं अपनी लकड़ी वगैरह लेके आ चुका हूँ यहाँ पे, और शाम होने में साढ़े 2 घंटे बाकी है तो शाम होने वाली है। यहाँ से अंदर हो जाएगा तो क्या करता हूँ, थोड़ी सी तबलीग वगैरह अच्छी ही है बस, ये ऐसा नहीं करता हूँ। इसमें अभी कर लेता हूँ अपनी प्याज वगैरह जल्दी से काट लेता हूँ, और बच्चा वगैरह हमारा हो चुका है कंप्लीट यहाँ पे। चलो मैं काट लेता हूँ प्याज वगैरह। बारिश हल्की हल्की सी बारिश वगैरह भी स्टार्ट हो चुकी है। पानी का जहाँ से निकल रहा है वहाँ पे लगा दिया बहुत आने वाली है। बादल वगैरह बहुत ज़्यादा है। चलो जल्दी से लेंगे। अभी तो गाइस हमारी कैंपिंग स्टार्ट ही हुई है, और पहले से बारिश वगैरह यहाँ पे आती थी। देख सकते हो मैं अभी टेंट से बहुत दूर आ चुका हूँ, ये आपको पता नहीं चले। यहाँ बारिश वगैरह चप्पल पहन के बनी है, चप्पल पहन के आया तो अच्छी बात है। तो यार जंगल इतना बड़ा जंगल में बारिश वगैरह ज़्यादा आ चुकी तो गाइस पूरी तरीके से फंसने वाला है इसमें। सबने महंगी हो चुकी है कंप्लीट। तुम देख सकते हो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है, और मैं जल्दी ले लेता हूँ वक्त में। तो भाई अभी बारिश वगैरह रुक गई है, रुक गई अच्छी
बुलाते नहीं तो भाई बहुत परेशानी वगैरह करेगी भाई। तो आपने मैगी वगैरह कैसी बनी है अभी तो खा नहीं सकता, बहुत गर्म है ये, बाद में खाता हूँ और मिलता हूँ बाद में खाने के बाद। बस मैंने खाना वगैरह खा लिया है और अभी क्या करते हैं, थोड़ी देर यहाँ पे रेस्ट वगैरह करते हैं। चलो अंदर चलते हैं, यहाँ से बर्तन वगैरह भी कर लेते हैं जल्दी, क्योंकि यार रात वगैरह बहुत हो चुकी है। मैंने आपको बताया था 2 घंटे में रात होने वाली है, अभी पूरी तरह से रात हो चुकी है। चलो मैं कर लेता हूँ, ये बर्तन वगैरह कर लिया है मैंने और ये अपने टॉर्च वगैरह है। यहाँ से देखते हैं यार कोई जानवर वगैरह तो नहीं है यहाँ पे, नहीं कोई ऐसा सीन वगैरह नहीं। तो अपने मैंने चादर वगैरह निकाल ली है, अभी थोड़ी देर में सो जाता हूँ। थक भी बहुत चुका हूँ, एक जंगल वगैरह डर वगैरह भी बहुत मुझे ज़्यादा लग रहा है, इसलिए सो जाता हूँ यहाँ से। मैंने अभी कुछ सुना था यहाँ पे किसी की हलचल वगैरह हुई थी, मैं कैंप से जल्द से बाहर निकल आया यहाँ पे। अभी मैं टेस्टिंग करने वाला हूँ जंगल में, कुछ अजीब अजीब सा हो रहा है क्या, देखते हैं भाई। नहीं तो भाई ऐसे तो भाई बहुत डर वगैरह भी बहुत लग रहा है यहाँ पे। तो चलो थोड़ा घूमते हैं अंदर। तो इसमें यहाँ से थोड़ा दूर जा रहा हूँ, यहाँ से देखने के लिए कि यार यहाँ पे कुछ चीज़ें वगैरह हुई थी। तो यहाँ पे पास में ही रोड वगैरह है, हाईवे रोड निकलता है यहाँ से, पास में ही निकलता है। तो चलो भाई यहाँ से भाई ऐसी वगैरह चीज़ वगैरह तो दिख नहीं रही है बिल्कुल भी यहाँ पे। अब चलते हैं अपने टेंट के पास जल्दी से यहाँ से। ज़्यादा डर तो मेरे को यहाँ से बहुत हलचल वगैरह हुई थी भाई साहब, यहाँ से हुई थी हलचल वगैरह, यहाँ पे हुई थी। तुम पैर भी देख सकते हो यहाँ पे जानवर के। बहुत गलत होने वाला है। मैं यहाँ से अभी निकल रहा हूँ क्योंकि यार डर वगैरह बहुत ज़्यादा लग रहा है मेरे को। पीछे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है यहाँ पे क्या है क्या नहीं है, फिर भी मैं यहाँ से निकल रहा हूँ यार। ओ कांटे वगैरह यार दिख नहीं रहा हूँ बिल्कुल भी। आगे मैं करने वाला हूँ कैमरा भी, हड्डियाँ वगैरह भी है गैस, तुम देख सकते हो ये रही हड्डी। और यहाँ पर डर वगैरह बहुत ज़्यादा लग रहा है, इसलिए मैं यहाँ से निकल रहा हूँ बहुत जल्द, जितना मन है उतना। मच्छर वगैरह भी बहुत है यहाँ।